वज़न काफ़ी है, अराउंड 50 kgs। ये पकड़ने के लिए हैंडल दे रखे हैं, इससे आप पकड़ सकते हो। So why this AC is portable? As you can see in this, के नीचे व्हील्स हैं इसके, ठीक है। एंड ओवरऑल ऐसा दिखता है, ऐसा दिखता है। इसमें होस पाइप जाती है ये वाली इस तरीके से यहाँ पे क्लिप के साथ, जिससे कि गर्म हवा बाहर निकलेगी। इस टाइप की क्लिप्स दी गई है जो कि ऑलरेडी इसमें इस तरीके से फिट होंगी। पानी अगर ओवरफ्लो हो जाता है देन यू हैव टू यहाँ पे आप एक पाइप लगा के कहीं पे बाहर बाल्टी किसी छोटी उसमें डाल सकते हो। ऑल्दो सारा का सारा इवेपोरेट हो जाता है तो उसकी ज़रूरत है नहीं, ठीक है। आप इसे क्लोज कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये आपका फिल्टर है बेसिकली, ठीक है। ये इन्होंने बेसिक सा एक फिल्टर दे रखा है, ओके। सो यहाँ पे इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस वगैरह दे रखी है, एसी है, ठीक है। इसके साथ क्या क्या मिलता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक तो इसके साथ ये होस पाइप मिलती है जो अराउंड लगाओगे, इस टाइप की कुछ क्लिप्स मिलती हैं जो आप खिड़की में होस के दोनों साइड पे यूज़ करोगे, ठीक है। ये क्लोज करने के लिए सेम होस पाइप को, ठीक है। अगर आपके पास स्लाइडिंग खिड़की है तो उसके लिए आपको ऐसा मिलता है, ठीक है। इस टाइप से आप अपनी खिड़की पे स्लाइड करके इसको यूज़ कर सकते हो और इसमें होस पाइप अपनी डायरेक्टली लगा सकते हो। तो उससे क्या होगा कि आपको कोई ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। ये कुछ सीलेंट वगैरह मिलते हैं इसके साथ, ये इस तरीके के जो साइड से, और उसमें आप यूज़ कर सकते हो होस में, चाहे अंदर चाहे इधर सील करने के लिए। एंड फिर आ जाता है इसका मैनुअल। पीछे लगाने के लिए इन्होंने पाइप ऑलरेडी प्रोवाइड किया हुआ है जो कि इसके अंदर जाएगा कुछ इस तरीके से, ताकि आपको कोई भी पानी वगैरह होगा तो यहाँ से निकल सकता है। ये कुछ कील वगैरह दे रखी है होज को एडजस्ट करने के लिए। ये कुछ पार्ट्स हैं इसके। ये इसका रिमोट है जो आपको मिलता ही है। पन्नी में कुछ नहीं है। इसके साथ मिलती है आपको एक मैनुअल, लगभग ऐसी सी, जिसमें कि सब कुछ दिखा रखा है इन्होंने स्टेप बाय स्टेप कैसे होता है। तो मैं आपको ये सारी चीज़ें सेटअप करके इस एसी को फर्स्ट टाइम हम बूट करके दिखाते हैं। ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, इसका ये वाला जो साइड है, ठीक है, एक छोटा पतला वाला पार्ट होगा ऐसा, ठीक है। ये वाला जो साइड है ये तो जाएगा आपका पाइप में, ठीक है। पाइप इसमें डायरेक्टली आप ऐसे करोगे, ये देखो क्लिप हो जाएगा पाइप इसमें ऑटोमेटिकली, ठीक है। मेक श्योर ये ठीक से क्लिप हो जाए। फिर इसमें जो ये वाला पार्ट है आपका, ये यहाँ पे जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एग्जैक्टली ऐसे स्ट्रेट जाके ऐसे नीचे पुश कर दो, ये आपका होस बिल्कुल सिक्योर हो गया इसके साथ। सो लेट्स प्लग इट इन। इसके लिए एक पावर प्लग चाहिए, ऑन करेंगे हम। एसी में लाइट आ गई थी, ठीक है, रिमोट में भी लाइट है। तो एसी अब हम ऑन करते हैं, यहाँ से 17 पे सेट है ये, और इसका फ्लैप ओपन हुआ। ओके, फर्स्ट टाइम एयर थ्रो तो अच्छा है इसका। बाहर होस भी दिखा दो। अब कंप्रेसर चालू है इसका, ओके, एसी का। अभी ठंडा करना भी स्टार्ट कर देगा ये फैन करेक्ट। अभी हाईएस्ट पे है आई थिंक फैन। अगर मैं फ़ैन इसका लो मोड पे कर सकता हूँ, इसे लो हो गया है फ़ैन थोड़ा। बाल्टी में गिर रहा है और ये आउट है।